अरे हाँ बाबा, लेट मैं बिल्कुल नहीं होंगी। हाँ वो ना, मुझे बहुत जोरों से भूख लगी थी ना, तो रेस्ट। झुमके काट कर छुप जाता है। थोड़ी देर बाद उसके पापा आ जाते हैं और बातचीत करने लगते हैं। उसके पापा कहते हैं तुम्हारा एक झुमका नहीं है। पापा कहता है रुको, अभी सीसीटीवी कैमरा चेक करवाता हूँ। फिर मालिक को बुलाता है। तभी मालिक कहता है यहाँ के सीसीटीवी कैमरे खराब हो गए हैं। फिर लड़की कहती है चलो। फिर उसके पापा कहते हैं रुको, मुजरिम को साथ लेकर चलते हैं। मेज से कपड़ा हटाता और कहता है वीडियो को ऊपर ना करना, मैं खाटू श्याम हूँ। जो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में जय खाटू श्याम लिखेगा, उसका दुख और कष्ट दूर होगा और घर में पैसों की कमी नहीं होगा। और ये असली चोर है और तुम दोनों मिले हुए हो। चलो थाने, वहीं बताता हूँ तुम्हें।